कफ सिरप रे निशा द्रव्य निशार शिकार होउछंती युवपीढ़ी। कफ सिरप रे निशा द्रव्य दिनकू दिन बढ़ी चली कफ सिरप रे निशा कारोबार। निशार मात्राधिक व्यवहार जोगु यह शरीर पाई बेस क्षतिकारक पलटि। विभिन्न जगार कारोबार बढ़ी चली बेले निशार शिकार होउछंती बेसी युवपीढ़ी। एबे बलांगीर जिले में बढ़ी चली कफ सिरप निशा कारोबार बहुल भाव में यह बिक्री होउछि। एही कारणरू अंचल में अपराध मध्य वृद्धि पाउछि। बहु परिमाणर कोरेक्स बाजार को आसवाक बंद करने को दाबी उठी। युवक पिला कम बयसर किशोर पिला माने से कोरेक्स सेवन कर कोरेक्स सेवन कर विभिन्न प्रकार असामाजिक कार्य लिप्त रोचन क्राइम रे इनवॉल्व रोचन इधर जहाँकि समाज लगे चिंतार विषय। यार पुलिस विभाग तथा स्वास्थ्य विभाग विशेष भाव में दृष्टि देवार आवश्यकता अच्छी। कफ सिरप रे निशा मात्राधिक मिसुची बेधड़क भावे चालाण हेउची विभिन्न प्रकार निशा द्रव्य। खास करी कोरेक्स अधिक मात्रा रे चालाण हेउची। निशार गड़ पलटि बरगढ़। जेते खोजिले सेतिकी बाहरुची कोरेक्स। बरगढ़ विभिन्न स्थान में कोरेक्स चालाण हेउतबा बेले डीसी पड़ारे एने चढ़ाऊ करा जायछि। पुलिस जबत करिछि 1970 बोतल कोरेक्स जार आनुमानिक मूल्य 2 ରୁ 3 लाख टका हेबो। एसबु रोकिबाकू पुलिस पक्षरु आरंभ होईछि स्वतंत्र अभियान। पैकेट आमर नाइट्रोसन टैबलेट सीजर होती जो कि माने 1000 टैबलेट अच्छी एगुड़ा सब निशा गुड़ा सीजर हुए से निशा करती एगुड़ा खाई से अधिका मात्रा जो खाइले से निशा हुए से ह्यूज क्वांटिटी सब जिन इलिगली ट्रांसपोर्टेशन आम 3 जन को गिरफ्त करूँ। यार आनुमानिक मूल्य पाखापाखि 2.5 लाख ରୁ 3 लाख टका हम। कफ सिरप रे निद बटिका मिसाई तैयारी होउछि भिन्न भिन्न मादक द्रव्य। सुंदरगढ़ लेफ्रीपड़ारे मध्य युवपीढ़ी कफ सिरप एवं निद बटिका को निशा भाव में व्यवहार करुछंती। हेले एथिरु आउ पादे आगकू जाई कफ सिरप एवं निद बटिका को मिसाई नुआ एक निशा द्रव्य तैयारी करुछंती। एसबु मिसाई भଳି कि भଳି निशा द्रव्य तैयारी चलिछि। बर्तमान देखा जाए से जो तार जो कफ सिरप बोतल बाहर से कौन से बैच नंबर नहीं कि मैन्युफैक्चर डेट नहीं एक्सपायर डेट भी मेंशन कराइनि। तो से एंगल भी देखु ये कोड प्रोक्योरमेंटा कौटे कमी कौन हो युवपीढ़ी तो निश्चय क्षतिकारक एटा बहुत हार्मफुल जिनस जोटा कि पेडियाट्रिक यूज कफ सिरपटा से अल्पाजोल टैबलेट मिसाई से आहरी सांघातिक निशा हो। तेणु युवपीढ़ी एथर दूर रहा निहायत दरकार। दिन कफ सिरप रे निशा द्रव्य बहुल मात्रा रे मिसुवा बेले एही निशा द्रव्य नहीं भिन्न भिन्न मादक द्रव्य सब तैयारी चली। एप्रति रोक लगाजिबा जरूरी होई पड़िछि। टिटलागढ़ दीपाराणी शर्मा, बरगढ़ अनंत मटारी, सुंदरगढ़ देवाशीष कवि रिपोर्ट, कनेक्ट न्यूज।